कि फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन अथॉरिटी, जिसे एफडीए कहा जाता है, उसने 2 साल से नीचे के जितने भी बच्चे हैं उनके लिए जितने भी ये डीकंजेस्टेंट या एंटीहिस्टामिन सिरप्स हैं, यानी आसान ज़बान में बोला जाए तो वो सिरप जो खांसी के लिए यूज़ होते हैं, उनको मना किया गया है। वो ख़तरनाक होते हैं, उनके बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट होते हैं बच्चों में। बच्चों के खांसी के सिरप अलग होते हैं और बड़ों के खांसी के सिरप अलग होते हैं। तो इसलिए अगर कफ़ वगैरह या रैश वगैरह या चिल्स हों बच्चों में, तो फिर उसके लिए आपको खुद नहीं करना है। उसके लिए कफ़ वगैरह के लिए आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा।